हेलो फ्रेंड्स, मैं फेलिक्स और आप देख रहे हैं टेक्निकल फेलिक्स। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं इस पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर जिससे मैंने मंगाया था अमेज़ॉन से, जो कि जस्ट 3-4 दिन पहले आ गया था। तो दोस्तों आज हम इसका रिव्यू करने वाले हैं। ये है दोस्तों एमकेट का ट्रू बीट बूमर एफएक्स। तो दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगा बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि सबसे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले देखने को मिल जाता है वो है बूमर एफएक्स लिखा हुआ है। और ये देखिए दोस्तों 12 वॉट के आउटपुट दिए गए हैं और दोस्तों बहुत अच्छा बैटरी बैकअप है, जो कि 16 आवर का बैटरी बैकअप दिया गया है। देखिए 4000 mAh का बैटरी आता है। और ये दोस्तों ये इस स्पीकर से दोस्तों आप अन्य मोबाइल को भी चार्ज कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें एक बहुत ही अच्छा पैसिव बेस रेडिएटर दिया गया है, जो कि बहुत ही पंची बेस प्रोड्यूस करता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों इधर बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ स्पीकर का फ़ोटो दिया गया है और सेम स्पेसिफिकेशन सब दिए गए हैं जो वही पर था दोस्तों। तो इधर कुछ नहीं है और इधर कुछ स्पेसिफिकेशन सब दिए गए हैं, जैसे कि ब्लूटूथ 4.1 का यूज़ किया गया है दोस्तों इस स्पीकर में। और कुछ इनपुट्स और आउटपुट्स लिखे गए हैं दोस्तों। तो चलिए इसको हम नहीं पढ़ते हैं, अब बॉक्स को ओपन कर लेते हैं दोस्तों। बॉक्स ओपन किया, ये देखिए दोस्तों सबसे पहले देखने को मिल जाता है वो है दोस्तों एक वारंटी कार्ड, एक क्यूआर कोड के साथ आया है। और देखिए दोस्तों ऊपर एमकेट का लोगो और एमकेट लिखा हुआ है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ देखिए दोस्तों हमारा मेन यूनिट जो कि है एमकेट का पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर। चलिए अभी इससे भी हम निकाल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों प्लास्टिक रैपिंग के साथ आता है, इसे भी रखते हैं हम साइड में और देखते हैं बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिल जाती है। तो दोस्तों ये देखिए दोस्तों सबसे पहले देखने को मिल जाता है वो है दोस्तों ये एक यूज़र मैनुअल है दोस्तों, जिसको पढ़ के दोस्तों स्पीकर कैसे चलती है, कैसे ऑपरेट होती है, सब पढ़ सकते हैं दोस्तों। फिलहाल तो हमें इससे कोई ज़रूरत नहीं, तो इसे रख देते हैं हम साइड में। और दूसरा में देखने को मिल जाता है वो है दोस्तों ये 3.5 mm टू 3.5 mm ऑडियो जैक, जिससे स्पीकर से मोबाइल में कनेक्ट करके वायरलेस स्पीकर को वायर के थ्रू कनेक्ट करके बजा सकते हैं। और दोस्तों वायरलेस स्पीकर को वायर के थ्रू कनेक्ट करके बजा सकते हैं। तो दोस्तों ये है दोस्तों USB टू माइक्रो USB केबल, जिसको आप चार्जिंग के लिए और डेटा ट्रांसफ़र के लिए यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ये देखिए, तो इसे भी हम रख देते हैं साइड में। तो दोस्तों बॉक्स सबको भी रख देते हैं साइड में। अब बढ़ते हैं हमारे मेन यूनिट की ओर। चलिए अब हम इसका प्लास्टिक भी हटा लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये मेटल ग्रिल का बना हुआ है दोस्तों। और यहाँ एमकेट लिखा हुआ है दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों बूमर एफएक्स और सेम स्पेसिफिकेशन सब दिए गए हैं। ये देखिए, तो दोस्तों सबसे पहले नीचे देखिए दोस्तों 2 रबर फ्लैप दिए गए हैं, जिससे खिसके ना स्टेबल रहे दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों एक पैसिव बेस रेडिएटर दिए गए हैं, जो कि बहुत ही पंची बेस निकलती है, प्रोड्यूस करती है दोस्तों। और इधर ये दोस्तों प्लास्टिक का बना हुआ है, ये शायद मेटल का बना हुआ है, प्लास्टिक का बना हुआ है मुझे नहीं पता दोस्तों। और ये देखिए तो दोस्तों यहाँ सबसे पहले देखने को मिल जाता है कुछ बटन दोस्तों, जैसे कि सबसे पहला है मोड बटन। फिर दोस्तों दूसरे में आता है कॉल रिसीव करने का बटन, जिससे दोस्तों अगर अपने ब्लूटूथ स्पीकर अगर अपने मोबाइल से कनेक्ट किया हुआ है तो कॉल आया तो अब इससे रिसीव भी कर सकते हैं दोस्तों। ये बिल्ट इन माइक भी है। तो ये देखिए दोस्तों पॉज एंड प्ले बटन, और ये है दोस्तों वॉल्यूम माइनस और वॉल्यूम प्लस का बटन। ये दोनों बटन से दोस्तों आप ट्रैक को आगे और पीछे भी कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों पीछे कुछ पोर्ट्स दी गए हैं, जैसे कि माइक्रो USB पोर्ट है और दोस्तों 3.5 mm पोर्ट है। और ये देखिए दोस्तों USB पोर्ट है और TF कार्ड इनपुट, और दोस्तों ऑन ऑफ का स्विच दिए गए हैं मिडिल में। ये देखिए इस USB से दोस्तों आप सॉन्ग भी प्ले कर सकते हैं और चार्ज भी कर सकते हैं दोस्तों नए मोबाइल से। पेन ड्राइव लगा के इसे सॉन्ग भी प्ले कर सकते हैं। तो चलिए अब हम स्पीकर ऑन करने की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों अब हम स्पीकर को ऑन कर लेते हैं। पीछे बटन में दोस्तों चले हुए इसे ऑन किए। तो
दोस्तों कुछ ऐसा आवाज़ आता है। चलिए तब इसे कनेक्ट करते हैं। और सर जाता, सबसे पहले हम इसे कनेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, एंगलेट बूमर इफेक्ट्स का नाम से आ गया। तो चलिए हम इसे क्लिक करते हैं और पेयर करते हैं। दोस्तों पेयरिंग होने के बाद कुछ ऐसा आवाज़ आएगा। तो हम जाते हैं हमारे यूट्यूब की ओर। तो चलिए दोस्तों हम इसे अभी नॉन कॉपीराइट सॉन्ग प्ले करते हैं, मतलब इसका बेस टेस्ट करते हैं। साउंड इतना ही दोस्तों। तो दोस्तों पंची बस बहुत अच्छे से पंची बस निकल रही है, बहुत पंची बस निकल रही है। बेस बहुत ज़बरदस्त है। बेस का तो कोई सवाल नहीं दोस्तों, बहुत अच्छी बेस निकल रही है। ये देखिए दोस्तों बेस रेडिएटर। दोस्तों हम साउंड अभी कम कर लिए, अभी देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों साउंड टेस्ट तो हमारी हो गई। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं स्पीकर की साउंड के बारे में। दोस्तों इसका कैसे स्पीकर है। तो दोस्तों इसका जो स्पीकर है बहुत ही अच्छा साउंड प्रोड्यूस करता है। दोस्तों इसका वोकल्स भी बहुत ही अच्छे हैं, कोई इसका हर एक वर्ड्स तो सब सुन सकते हैं। और दोस्तों बात करने से इसके बेस के बारे में, तो इसका बेस बहुत ही पंची बेस प्रोड्यूस करता है। दोस्तों इसका पैसिव रेडिएटर के द्वारा ये दोनों 6 वाट के स्पीकर है दोस्तों, जो कि 12 वाट का आउटपुट प्रोड्यूस करता है, जो कि बहुत ही अच्छा स्पीकर, बहुत ही अच्छा है दोस्तों। तो दोस्तों स्पीकर बहुत ही मुझे अच्छी लगी। तो दोस्तों अगर आपको चाहिए तो दोस्तों मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उससे बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी आप इससे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। और तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।